नमस्कार दोस्तों, आज मैं एक ऐसी डिश टीवी में बताने जा रहा हूँ जो कि बहुत ज़्यादा लोगों को प्रॉब्लम आ रही है। जैसे कई ऐसे केस मैंने देखे हैं जो कि नए डिश टीवी भी लेते हैं, उनमें भी आ जाती है तो लोग सोचते हैं क्या हो गया, कैसे हो गया। टेक्नीशियन भी बहुत लोग फेल हो जाते हैं इसमें। और मेरे पास बहुत दूर दूर से फ़ोन करते हैं कि भाई बताइए ये क्या हुआ, ऐसा हुआ, क्यों हुआ। जैसे कि सपोज आपका ये डिश टीवी चल रहा है, आप देख पा रहे होंगे डिश टीवी का बॉक्स लगा हुआ है। ये मैंने अपनी टीवी में लगाया हुआ है और इस पे अक्सर देखा गया है कि आवाज़ की प्रॉब्लम, उनका कहना है कि आवाज़ नहीं आ रही है और चित्र आ रहा है, या कि सर आवाज़ आ रही, कुछ चैनलों में बैकग्राउंड बेकार आ रहा है, या कि आप कुछ एक इधर FTA में आती है आवाज़, पे में गायब हो जाती है। सोनी टीवी में आ रही है सर, और उसमें स्टार गोल्ड में गायब हो जाती है। ये प्रॉब्लम, इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व करेंगे, आइए देखते हैं। ये मेरे पास डिश टीवी का रिमोट आप देख रहे होंगे, मैंने पहले से ही ऑप्शन खोल रखा, फिर भी मैं बैक करके एक बार आपको दिखाना चाहूँगा। ये मैंने बैक किया और मैंने ये मेनू बटन आप प्रेस करेंगे, ये मैंने प्रेस किया तो आप क्या जाएंगे, ये टीवी स्टार्टिंग से बताता हूँ। ये आपका चैनल और ये आपका एक्टिव सर्विस, ये टीवी गाइड है जिसपे कि चैनल लिस्ट खुलती है। इस पर आपको जाना नहीं है, बैक आ जाइए। माई डिश टीवी हेल्प में आपका माई अकाउंट वगैरह आएगा और कॉन्टैक्ट है, इसमें जो जानकारी आपको लेनी है टोल फ्री से। अब आज आप आ जाते हैं माई डिश टीवी में। माई डिश टीवी में आप ओके करिए। आप देख पा रहे होंगे वीडियो इन डिस्प्ले, चैनल सेटिंग वगैरह कहीं भी नहीं जाना, लैंग्वेज सेटिंग में भी नहीं जाना, टाइमर में भी नहीं जाना, इस टीवी इन्फॉर्मेशन में भी नहीं जाना, टूल्स में जाइए। क्योंकि समस्या क्या है, आपकी बात को समझिए कि डिश टीवी की आवाज़ की या कि वीडियो की समस्या है, तो टूल्स पे ही जाना पड़ेगा आपको। टूल्स पे आप गए, LNB सेटअप, ये आपका कोई काम नहीं। चैनल सर्च, ये आपका कोई काम नहीं। ट्रांसपोंडर आपका कोई काम नहीं। सॉफ्टवेयर कोई काम नहीं। फैक्ट्री रीसेट में जाइए आप। फैक्ट्री रीसेट, कभी कभी लोगों को कुछ अगर प्रॉब्लम हो भी जाती है कि सिग्नल नॉट अचानक कभी बता देता है, उसको भी इसी तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। देखिए से इसको आप यस करिए सबसे पहले, क्योंकि क्या कह रहा है, पहले पढ़िए आप। फैक्ट्री रीसेट यानी कि हाँ या ना, तो आप हाँ करिए। नीचे आ जाएंगे आप, स्टार्ट मैंने आप शुरू करें तो स्टार्ट में ओके आप प्रेस करिए। अभी देखिए आपकी टीवी जो है लोडिंग प्लीज़ वेट बता रहा है और चालू होके ये देखिए बंद होके चालू हो गई। ये चैनल भी सर्च इसमें अपडेट होंगे, देखिए ये 100 हो गया। सेविंग इंफॉर्मेशन, आप Amazon पे देखिए UPI से चालू हो गई। 200 रुपए का डिश टीवी रिचार्ज कराने सेम के बाद प्रोसेस है, 125 आप करिए। आगे भी मैं इसकी जानकारी देता रहूँगा। धन्यवाद दोस्तों। रिचार्ज करें।